दशहरे का प्रोग्राम चल रहा था और रेलवे ट्रैक बिल्कुल बगल में है और क्राउड्स बहुत ज़्यादा थे। सडनली कुछ हुआ है मूवमेंट और उसमें ट्रेन जो उस समय क्रॉस की है उसकी वजह से देयर आर लॉट ऑफ कैजुअलिटीज, मोर देन 50 एट द 40 to 50। अभी असेसमेंट चल रही है। वी हैव टेकन पीपल टू हॉस्पिटल, वी आर इवैक्यूएटिंग पीपल। इट विल टेक सम मोर टाइम, आई विल गिव यू डिटेल्स। देखिए, जो भी कानूनी कार्रवाई है वो सारी होंगी। वी आर एग्जामिनिंग फर्स्ट